तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं टेबल फैन मैंने यहाँ पे रिपेयर करने के लिए देखिए यहाँ पर लेके आया। देखिए यहाँ पर तो मैंने यहाँ पर देखिए जो तीनों पॉइंट में हमारा मतलब सीरीज बल्ब वो हमारा ग्लो नहीं कर रहा है। तो देखिए यहाँ से मैंने इसको कनेक्शन को मैंने यहाँ पे रिमूव कर लिया। देखिए यहाँ पे हमारा स्लीप पाइप जो है वो हमारा यहाँ से जल चुका है। देखिए यहाँ पर तो हम यहाँ पे किस चीज़ को टेस्ट करेंगे, यहाँ पर जो हमारा कोयल है वो दिखने में सही लग रहा है, तो हम इस चीज़ को पहले हम टेस्ट करेंगे यहाँ पर जो कोयल लगा हुआ है वो हमारा सही है या फिर ख़राब है। तो इसको हम कैसे टेस्ट करेंगे, यहाँ पर हम सीरीज लैम्प की मदद से हम टेस्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा सीरीज लाइन है, तो हम इसको देखिए यहाँ पर हमारा मेन जो रेड पॉइंट है इसमें हम देखिए टच करेंगे और देखिए यहाँ पर एक वायर को टच करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा सीरीज बल्ब यहाँ पे ग्लो हो रहा है। देखिए आप तो हम दूसरे में ब्लू वायर में हम टच करेंगे। देखिए तो देखिए इसमें भी हमारा सीरीज लैम्प ग्लो कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पर जो हमारा टेबल फैन की वाइंडिंग जो है वो हमारा सही है। तो अब इसको हम लगा के हम देखेंगे ये जो सीलिंग फैन ये जो टेबल फैन है वो हमारा रन कर रहा है या फिर नहीं। तो इस चीज़ को मैं दिखाऊंगा आप लोगों को, आप वीडियो में बने रहिए।